लोकार्पित है विश्वर सर्वोच्च रेल सेतु चेनाब। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जम्मू काश्मीर में पहुंची आज यही रेल सेतुर उद्घाटन कर प्राय 1500 कोटी खर्च निर्मित होती सेतु। यही सेतुर उच्चता 359 मीटर थिला बेले यार दैर्घ्य 1315 मीटर। उधमपुर श्रीनगर बारमुला रेल लिंक अंतर्गत चेनाब सेतु निर्माण करा विश्वर उच्चतम सेतु बोली कहुच्छी जहाँ भूपृष्ठरू 359 मीटर उच्चतार निर्माण करा केंद्र सरकार USBRL को देशर सर्वोच्च सबुठ उच्चाकांक्षी प्रोजेक्ट भाव अभिहित करछि। तेबे पहलगाम आक्रमण पर आज प्रथम थर मोदी जम्मू काश्मीर गस्त कर मोदी को गस्त नहीं स्थानीय अंचल में कड़ा सुरक्षा व्यवस्था ग्रहण करा भिडियोटी यदि भल लगुच तेज लाइक शेयर कमेंट करूँ। आम चैनल को नुआ आसते सब्सक्राइब करिए भूलिबेनि।